आज आपको इस वीडियो में ऐसे ऐसे साउंड इफेक्ट बताने वाला हूं ना जो कि नो कॉपीराइट रहेंगे और आप उन साउंड इफेक्ट को किसी भी ट्रांजैक्शन या फिर किसी भी इफेक्ट में यूज कर सकते हो। आप अपनी वीडियो को एडिट करते समय काफी सारे इफेक्ट अपनी वीडियो पर ऐड करते हो, तो ये सब जितने भी साउंड इफेक्ट है ना, आपकी वीडियो में आप जो भी ट्रांजैक्शन इफेक्ट वगैरह लगाते हो उसमें आप इनका यूज कर सकते हो। सारे नो कॉपीराइट हैं, कभी भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो सारे साउंड इफेक्ट आप स्टेप बाय स्टेप सुनिए। और अभी तक आपने भाई लोग अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। Game over. A few moments later. तो यही कुछ साउंड इफेक्ट थे जो मैंने आपको सुना दिया। ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। भाई लोग सब्सक्राइब आप लोग नहीं करते हो, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए। ओके बाय।